जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही। ये जो आवाज़ आप सुन रहे हैं, इसको आज मैं सिर्फ़ एक कागज़ के टुकड़े से आपको बंद करके दिखाऊंगा। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं जावेद रसूल और आप देख रहे हैं JR टेक फॉर यू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो इसका कवर मैंने खोल लिया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं, इसमें फाइंड आउट करते हैं कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। पंप से आ रही है, पाइप से आ रही है। ज़्यादातर लोग को जिसको नहीं पता होता है ज़्यादा, वो बोलते हैं कि भाई पंप आवाज़ कर रहा है, और कुछ भी बोलते हैं कि ऐसा है ऐसा है। पंप में ज़्यादा कमी निकालते हैं। तो मैं आज आपको दिखाता हूँ कि क्या होता है। पहले हम ये जो देखिए बाहर था, ये पाइप के बाहर था ये वॉल, तो मैंने इसको अंदर की साइड कर दिया, क्योंकि ये भी कवर से टकराता है वाइब्रेशन से, तो भी आवाज़ होती है। तो आवाज़ तो अभी बंद हुई नहीं है, अभी दूसरी जगह से फाइंड आउट करते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये स्टैंड में से जो पाइप निकला हुआ है, तो ये वाइब्रेशन की वजह से यहाँ से आवाज़ कर रहा है बुरी तरह। तो मैं इसको आपको आगे से भी दिखाता हूँ। देखिए ये कितनी ज़ोर से, ये देखिए। और ये स्टैंड पे देखिए हल्का हल्का वाइट वाइट पाउडर सा भी निकल गया है ये इसके पाइप में से। तो इसको बंद करने के लिए देखो, ये उंगली से मैं रोक रहा हूँ तो एकदम बंद हो जाती है, छोड़ता हूँ तो आने लगती है। तो इसको बंद करने के लिए हमें चाहिए एक कागज़, उसको इस तरीके से फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करके हम इसको इसमें फंसा देते हैं, और देखिए आवाज़ बंद हो गई। तो वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो ये ऐसी छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा, क्योंकि आपका ज़्यादा खर्चा ना हो। तो चलिए, मिलता हूँ अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।